आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कर्क रेखा भारत के कौन से 8 राज्यों से गुजरती है। चलिए, राहुल अपने मित्र के साथ मेरे पास आया और बोला कि इसको कर्क रेखा कौन से राज्यों से गुजरती है नहीं याद हो रहा है। तो मैंने इसको बोला सिंपल सा कि अपने मित्र पर गमछा झाड़ दो। तो राहुल ने अपने मित्र पर गमछे को झाड़ दिया। इसका मित्र बोला कि मेरे को जीके याद हो गया, ये ट्रिक शानदार है। तो फंडा यहीं से है लॉजिक कि मित्र पर गमछा झाड़ दिया। मित्र पर गमछा झाड़ दिया का लॉजिक मी से बना मिजोरम, त्र से त्रिपुरा, प से पश्चिम बंगाल। इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं।